यार जब एस्ट्रोनॉट स्पेस में जाते हैं तब तो वो स्पेस की जीरो ग्रेविटी में मजे से रहते हैं, मतलब कि एस्ट्रोनॉट खाने पीने से लेकर रात के सोने तक एकदम धरती पर जैसे हम लोग रहते हैं उसी तरह से रहते होंगे। बट क्या आपने कभी ये सोचा कि क्या होगा हम किसी जानवर को जीरो ग्रेविटी में ले जाए तो उनके साथ क्या होगा, एंड क्या ये जानवर अपनी बॉडी को जीरो ग्रेविटी में संभाल पाएंगे? तो देखो नासा वाले ये एक्सपेरिमेंट भी जानवरों के साथ कर चुके हैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देखो कैसे एक बिल्ली को जब जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो वो अपनी बॉडी को संभाल ही नहीं पा रही है, एंड उस बिल्ली को ये नहीं पता चल रहा कि उसे लैंड कहाँ होना है। एंड सेम जब एक मेंढक को स्पेस में छोड़ा गया तो यार वो तो इधर उधर छपटाने लगा और वहीं पर गोल गोल घूमने लगा। बट वहीं जरा इस कुत्ते को देखो जो कि एकदम मजे से जीरो ग्रेविटी का फील ले रहा है। यार वैसे आप लोगों का क्या बनने का सपना है, कमेंट में जरूर बताना।